In this video, we are going to discuss electromagnetic induction. So when a conductor is placed in a changing magnetic field, some current is induced in it, such current called induced current, and the phenomena is called electromagnetic induction. Now, so in this case, a conductor is placed in a changing magnetic field. Important point, a changing magnetic field. Some current is induced, meaning introduced in it, and that current is called as the induced current, and this whole phenomena is known as the electromagnetic induction. अब induce word का मतलब होता है introduce होना, ठीक है? तो अब हम ये coil लेंगे एक. Just for example, ये coil है जिसपे हमने copper wire को रोटेट करके एक कॉइल्स बना दिए हैं, ठीक है? कॉपर वायर को रोटेट किया सिलेंड्रिकल ट्यूब के ऊपर. ये एक हॉलो ट्यूब है, बिल्कुल खाली ट्यूब है. इसके ऊपर हमने इसको रोटेट कर दिया है, ठीक है? अब इसके दो एंड्स हैं, आप एंड्स देख सकते हैं, ओपन एंड्स जो रखे हुए हैं मैंने, ए एंड बी. दिस होल अरेंजमेंट इज जस्ट लाइक अ सोलेनॉइड. अगर हम दोनों एंड्स के एंड पे एक बैटरी लगा देंगे तो इसकी अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होगी सोलेनॉइड की. बट इन दिस केस वी यूज अ गैल्वेनोमीटर. This was first studied by the scientist, that is Michael Faraday, in 1831. Faraday made an important breakthrough by discovering that a moving magnet can use to generate electricity. Ye important point hai that moving magnet or changing magnetic field can generate electricity, which given the name electromagnetic induction. We can explain electromagnetic induction by activity 13.8. For this we require a conductor just like a solenoid in which a number of turns and coils are there. Then we require a bar magnet and a galvanometer. First step, take a coil of wire AB having a large number of turns. Connect the end of the coil to a galvanometer. Now, after joining the galvanometer, take one strong bar magnet and move its north pole towards the B point. ठीक है, तो north pole find out करने के लिए first of all we will take a compass. ठीक है, compass में जो pointer होता है that is the north pole. अब ये attract कर रहा है तो meaning ये south है. ठीक है, now for example अगर मैं reverse करती हूँ तो अब ये south pole को attract कर रहा है, meaning ये magnet का north pole है. So now this अगेन रिपीटिंग, तो ये साउथ, बट बार मैग्नेट का हमें क्या प्लेस करना है, नॉर्थ. तो दिस वन इज द नॉर्थ क्योंकि ये कंपास के साउथ पोल को अट्रैक्ट कर रहा है. तो नाउ वी विल प्लेस दिस नॉर्थ पोल इन दिस अरेंजमेंट, एंड व्हेन वी ब्रिंग दिस मैग्नेट नियर टू इट, बार मैग्नेट नियर टू इट, देन देयर इज चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड. ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ड्यू टू विच अ करंट इज इंड्यूस्ड इन सर्किट and which is shown by the reading of this galvanometer. तो जैसे धीरे धीरे हम पास लेके जा रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है और सर्किट में करंट इंट्रोड्यूस हो रहा है. सो ये फर्स्ट ऑब्जर्वेशन है, when we bring this changing magnetic field near to the solenoid, then the galvanometer showed deflection towards the right. तो वो right की तरफ मूव कर रहा है. Now the question arises, what is the role of this galvanometer? So galvanometer is an instrument that can detect the presence of current in a circuit. वो सिर्फ और सिर्फ presence of current show करता है. Pointer zero पे रहता है, zero scale आप center में देख सकते हैं, ठीक है, जब इसमें कोई भी current flow नहीं करता. But it can deflect towards left or a right mark of the zero. Zero के या तो ये left move करेगा या the right, डिपेंडिंग अपॉन द डायरेक्शन ऑफ करंट. तो ओवरऑल तीन ऑब्जर्वेशन है. पहली ऑब्जर्वेशन, वेन वी ब्रिंग दिस बार मैग्नेट नियर टू द कॉयल, देन देर इज अ डिफ्लेक्शन, आप देख सकते हैं गैल्वेनोमीटर टूवर्ड्स राइट पे लेके जा रहा है, दैट इज अ चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में ऐसा होगा. अब इमेजिन करो हमने मैग्नेट को मूव नहीं किया और उसको एक रेस्ट पोजिशन पे रख दिया, देन देर विल बी नो डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर. जैसे आप यहां देख सकते हैं वो सिर्फ रखा हुआ है, हम मूव नहीं कर रहे हैं, तो वो जीरो पे ही रीडिंग शो करेगा. बट द मोमेंट वी चेंज द मैग्नेटिक फील्ड जस्ट बाय मूविंग द मैग्नेट इन एंड आउट, देयर इज चेंज इन द डायरेक्शन ऑफ डिफ्लेक्शन. अपर केस में टुवर्ड्स राइट है, जब हम ब्रिंग नियर
कर रहे हैं और इट इज़ टूवर्ड्स लेफ्ट जब हम मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं. नाउ सेम विल बी ऑब्जर्व इफ वी चेंज द पोल्स. अगर हम पोल्स को भी चेंज कर देते हैं देन ऑल्सो देर विल बी ऑल्सो चेंज इन डायरेक्शन ऑफ डिफ्लेक्शन. वॉट वी हैव लर्न इन दिस वीडियो कि वेन अ कंडक्टर इज प्लेस्ड इन चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड देन सम करंट इज इंड्यूस्ड एंड सच करंट इज कॉल्ड इंड्यूस्ड करंट एंड द फिनोमिना इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन.